अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप लोग कैसे हैं। मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। और इस वक्त मैं अबू धाबी में हूँ, अबू धाबी आइलैंड में हूँ। और आज मैं एक टॉपिक लेके आया हूँ एम्प्लॉयमेंट वीज़ा के बारे में, जो कि विजिट टू वर्क भी है और एम्प्लॉयमेंट वीज़ा भी है ना। तो आपको एम्प्लॉयमेंट वीज़ा हमारे पास अभी 32 एम्प्लॉयमेंट वीज़ा है, जो अगले महीने के यानी आपको ईद बाद जो कि वीज़ा मिलेगा, वो वीज़ा 32 एम्प्लॉयमेंट वीज़ा रहेगा। सारी ट्रेड का रहेगा, सिक्योरिटी गार्ड से लेकर मॉल सेल्समैन से लेकर तो एम्प्लॉयमेंट वीज़ा रहेगा। विद इन 10 डेज़ के अंदर मिल जाएगा। और आप हमारी ऑफिस विजिट कर सकते हैं। हमारी नए ऑफिस जो ओपन होने वाली है, वो होने वाली है आइलैंड में होने वाली है। और इंशाल्लाह भी ईद के बाद ऑफिस ओपन हो जाएगा। दुआ करें जल्दी हो जाए। इसमें आपको वीज़ा के दाम थोड़ा महंगा है, लेकिन एम्प्लॉयमेंट वीज़ा है, वर्क वीज़ा है और आपकी एक तरीके से आज़ाद वीज़ा है, जो कि आप इसमें आप 3000 दिरहम तक कमाएंगे। और इसमें जो सर्विस चार्ज होगी थोड़ा महंगा होगा। इसमें सर्विस चार्ज जो है तकरीबन 1.5 लाख से लेकर 2 लाख भरना पड़ेगा। इतना याद रखें, जिनको पसंद आएगा वो भरें, जिनको जाना है उनको भरना पड़ेगा। क्योंकि ये 32 आज़ाद वीज़ा जो मैं लिया हूँ एम्प्लॉयमेंट वीज़ा, ये आपको सर्विस चार्ज महंगा है और इसमें आपको सैलरी अच्छा 3000 दिरहम तक होगा। और बहुत सारी इन्फॉर्मेशन लेकर आते रहता हूँ और आप लोग से गुजारिश है कि बेहतर से बेहतर आप लोग यहाँ आए। और बेड स्पेस की भी व्यवस्था है, हमारे पास बेड स्पेस भी है। जिनको भी बेड स्पेस चाहिए, बेड स्पेस मिल जाएगा। किधर जाना पड़ेगा? और इंशाल्लाह। और दूसरी ये है कि अभी हमको मेसन चाहिए, जिनकी सैलरी 1400 1500 है और 8 घंटे की ड्यूटी है, ओवर टाइम भी है, विजिट टू वर्क है। और वो वीज़ा 3 दिन के अंदर लग जाएगा। कंट्रैक्टर हेल्पर चाहिए, क्लीनर चाहिए, एल्युमिनियम फैब्रिकेटर चाहिए और आपको फर्नीचर कारपेंटर चाहिए और पैकिंग हेल्पर चाहिए, जिनकी 1 लाख रुपये सर्विस चार्ज रहेगा और 1600 सैलरी रहेगा। उनका एम्प्लॉयमेंट वीज़ा रहेगा। तो हमारी ऑफिस का एड्रेस जो दिया रहेगा, आप वो जाकर मुलाकात करें, हमारे स्टाफ से बात करें। और दूसरी ये बात है कि दुबई में जो भी इंडिया से और पाकिस्तान से लोग आने वाले हैं, अगर आपके एजेंट धोखा देता है, आपके एजेंट चिट करता है, तो फ़ौरन आप दिए गए नंबर पे आप मुझे कॉल करें। मैं आपका मदद करूंगा, हेल्प करूंगा, जहां तक होगा मैं हेल्प करूंगा। बहुत सारे एजेंट होते हैं कि आपको एयरपोर्ट पे लाकर छोड़ देते हैं, फिर आपको जॉब भी नहीं देते हैं और खाने की तकलीफ होती है और बहुत सारे ऐसी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है। तो मैं ये कहूँगा कि जिनकी भी ऐसी प्रॉब्लम हो, आप मुझे फ़ोन करें, मैं आपको पिक करूँगा। अबू धाबी में रहूँगा, दुबई में रहूँगा, जहाँ भी रहूँगा, शारजा में रहूँगा। और इंशाल्लाह मैं कोशिश कर रहा हूँ कि बेहतर से बेहतर जहाँ से भी आने वाले से लोग हैं, जैसे इंडिया से, पाकिस्तान से, मैं उनको तहे दिल से मदद करूँगा और बहुत ज़्यादा मदद करूँगा। थोड़ा सा मैं अधाला में आ गया हूँ, इसलिए लाइट की कमी हो गया है। आज हमारी मीटिंग हुई 4-5 कंपनी से, जो कि उनको तुरंत ये लोग चाहिए। अगर आप अच्छे काम कारीगर हैं, मेसन का, फर्नीचर का, तो आप जिनको टाइल्स लगाना है, टाइल्स मेसन हो, जिन प्लस्तरा मेसन हो, तो उनको ये वीज़ा आसानी से लग जाएगा। 3 दिन के अंदर वीज़ा लग जाएगा। एयरपोर्ट पे मैं ही आपको पिक करने आऊँगा और मैं ही आपको वहाँ से रिसीव करके डायरेक्ट कंपनी में आपको छोड़ दूँगा। और बात यह है कि जो 32 वीज़ा मुझे मिले हैं, वो मेरा खुद की वीज़ा है, जो कि मेरा खुद का अरबाब का मेरा वीज़ा लग रहा है। और हमारी साथी जो हैं, जो कि मैं हमारे ऑफिस से आए थे, ये रिजवान भाई, इनका भी वीज़ा लग रहा है, आज़ाद वीज़ा। और ये हमारे टीम के सबसे बड़े भूमिका है। और हेलो भाई साहब, तो 1 मिनट आ जाइए इसमें कैमरे पे। आइए यूट्यूब चैनल है ये। यूट्यूब चैनल है। हाँ, आप कहाँ से हैं? अस्सलाम वालेकुम। हेलो फ्रेंड्स, क्या हाल चाल है? ठीक है, मैं पाकिस्तान से हूँ।
माशाल्लाह। जिला मंडी बंगलदेव। ये जनाब आपके नाम? मोहम्मद इरफान। पाकिस्तान से हैं? जी। चलिए ठीक है, अस्सलाम वालेकुम। और हमारे दोस्त बताए थे पाकिस्तान से और बहुत अच्छे। और अब आपको अभी मैं मुबारक मार्केट की तरफ में जा रहा हूँ। और कौन से दरबार के पास जाना है? काबुल दरबार। आइए पता करते हैं। हाँ दोस्तों, मैं ये कह रहा था कि हाँ 32 जो वीज़ा है आपको मिल सकता है अगर आप तैयार हैं सर्विस चार्ज भरने के लिए। जिनको अच्छा लगेगा वो आएगा, मैं आपको सर्विस प्रोवाइड करूँगा। और काबुल दरबार। काबुल दरबार बोल रहे हैं? हाँ, इस सामने काबुल दरबार। अच्छा, तो मैं आप लोगों को ऐसे इन्फॉर्मेशन लाते रहता हूँ और इंशाल्लाह आगे भी लाता रहूँगा। और मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, लाइक करें। और मैं एक चीज़ बोला हूँ कि आपको जो भी ये आपको दिखाई दे रही है नहीं दिखाई दे रही और ये बहुत सुपर मार्केट है ये सब। देखिए ना, इनका भी मैं काम लेने वाला हूँ इंशाल्लाह। 1-2 रोज में ये फाइनल हो जाएगा, इनका भी मैं लेने वाला हूँ। और मैं ये कह रहा हूँ कि आपसे इंडिया से और पाकिस्तान से, बांग्लादेश से, नेपाल से, श्रीलंका से जो भी आने वाले हैं, अगर आपके साथ यहाँ पे चीट होता है, अगर जो कोई भी प्रॉब्लम होता है, आप मेरे टीम को तुरंत फ़ोन करें, आपको तुरंत प्रॉब्लम सॉल्व किया जाएगा। जितना प्रॉब्लम हो सके तो सॉल्व किया जाएगा इंशाल्लाह। और मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि फिर से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि आप मुझे मेरे वीडियो को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। और बस मैं अब आपसे विदा लेता हूँ। ओके, अल्लाह हाफिज़।